लाइट लाइट हमारे पास रे ऑप्टिक्स के अंदर स्ट्रेट लाइन के अंदर ट्रेवल करती है, और हम यहाँ पर पढ़ेंगे वेव ऑप्टिक्स, और वेव ऑप्टिक्स में हम लाइट की वेव लाइक प्रॉपर्टीज को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। पर अगर हम देखें तो लाइट की हमारे पास खुद में बहुत सारी थ्योरीज हैं। लाइट हमारे पास बहुत तरीके से हम बताने की कोशिश करते हैं कि लाइट का बिहेवियर अलग अलग सर्कमस्टेंसेस के अंदर क्या है, ये कैसे आपके पास लाइट बनी, लाइट की कौन कौन सी थ्योरीज बनी, और हम प्रेजेंट फॉर्म के अंदर लाइट की कौन सी थ्योरी के ऊपर यकीन करते हैं। अगर हम बात करें तो हमारे पास यहाँ पर सबसे पहले जो है न्यूटन ने काम करना स्टार्ट किया इसके ऊपर से। सबसे पहले वेव ऑप्टिक्स के शुरुआती दौर के ऊपर हमको ये पता लगा, उससे पहले रे ऑप्टिक्स चल ही रही थी कि लाइट आपके पास स्ट्रेट लाइन के अंदर चलती है, और हमारे पास यहाँ पर न्यूटन की कॉर्पुस्कुलर थ्योरी, न्यूटन खुद में एक लेजेंड था, उसके साथ हमेशा द ग्रेट न्यूटन करके वर्ड लगाया जाता था, मतलब कि ब्रिटेन में बहुत अच्छा खासा नाम था, और न्यूटन के थ्योरीज को बहुत ज्यादा ध्यान से समझा जाता था, उसको बताया जाता था। हालांकि उसके विरोधी भी बहुत सारे थे, उसको अपोज करने वाले भी बहुत सारे थे, जैसे हुक जो था वो उसकी थ्योरी को अपोज करता था, या बाकी सारी चीजें थी उनको अपोज करते थे कि यार न्यूटन जो कह रहा है उसमें कहीं पर कोई गड़बड़ भी हो सकती है। सो हमारे पास न्यूटन थ्योरी ऑफ लाइट को पहले हम समझने की कोशिश करेंगे। हालांकि ये न्यूटन थ्योरी ऑफ लाइट सबसे पहले डिकार्टेस ने दी थी, एक और साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये बात बोलने की कोशिश की थी कि इस नेचर के अंदर सारी चीजें कहीं ना कहीं आपके पास किसी इनडिविजिबल चीजों से बनी हुई है, और उसको जैसे हम बोल सकते हैं कि एटम से बनी हुई है, एटम के बाद प्रोटॉन से या इलेक्ट्रॉन से या न्यूट्रॉन से बनी हुई है। तो उन्होंने इस थ्योरी को सबसे पहले प्रपोज किया था, न्यूटन ने वहां से उस थ्योरी को उठाया था, और न्यूटन थ्योरी ऑफ लाइट को हम क्या बोल देते हैं, वी हैव द न्यूटन कॉर्पुस्कुलर थ्योरी। कॉर्पुस्कुलर थ्योरी ये ऑफ द लाइट थी। तो न्यूटन कॉर्पुस्कुलर थ्योरी थी बच्चे हमारे पास। तो मैं इसके स्पेलिंग थोड़ी सी ठीक कर देता हूं बच्चे आपके पास। सो दिस इज कॉर्पुस्कुलर थ्योरी, सो दिस इज द कॉर्पुस्कुलर थ्योरी। एंड हमारे पास ये थ्योरी आपके पास एक सिंपल से कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस थी, जो कि ये बोलती थी कि लाइट छोटे छोटे कॉर्पुस्कुल से मिलकर बनी हुई है, यानी कि अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी लाइट इज मेड, the light is made from the particles, light is made from the particles, और इन particles का नाम बच्चे उन्होंने क्या रख दिया, corpuscles रख दिया। उन्होंने नाम रख दिया कि ये हमारे पास कॉर्पुस्कल्स हैं जिससे ये लाइट मिलके बनी हुई। कॉर्पुस्कल्स उनसे पूछा गया कि दिखते कैसे हैं, और उन्होंने बोला कि ये बिल्कुल सही है, और इस वजह से ही लाइट आपके पास कैसे चलती है, स्ट्रेट लाइन के अंदर चलती है। लाइट हमारे पास स्ट्रेट लाइन के अंदर ट्रेवल करती है ड्यू टू दिस कॉर्पुस्कल्स, स्ट्रेट लाइन के अंदर चलती है। और उन्होंने बोला कि ये कॉर्पुस्कल्स हमारे पास डिफरेंट फॉर डिफरेंट कलर्स होंगे, दीज आर डिफरेंट फॉर, आपके पास यहाँ पर डिफरेंट कलर्स होंगे, दीज आर डिफरेंट फॉर द डिफरेंट कलर्स, ये डिफरेंट होंगे हमारे पास डिफरेंट कलर्स के लिए, और डिफरेंट आपके पास किसके अंदर होंगे, साइज के अंदर, डिफरेंट आपके पास किसके होंगे, शेप के अंदर, और हमारे पास ये ट्रेवल करते हैं एक मीडियम के अंदर, और ये हमारे पास ट्रेवल करते हैं, एंड ड्यू टू दिस corpuscles लाइट जो हमारे पास होती है, लाइट ट्रेवल्स इन अ स्ट्रेट लाइन, द लाइट ट्रेवल्स इन अ स्ट्रेट लाइन, लाइट आपके पास ट्रेवल करती है इन दी स्ट्रेट लाइन। ये न्यूटन की थ्योरी थी, और उन्होंने बोला कि कॉर्पुस्कल्स आपके पास दिखते कैसे। चलो ये साइज और शेप तो चलो एक और बात है, उन्होंने बोला ये हमारे पास जैसे एटम कैसा है बच्चे, स्फेरिकल है या क्यूबॉइड है, तो आप बोलते हो एटम स्फेरिकल है। तो उन्होंने यही बात समझाने की कोशिश की कि कॉर्पुस्कल्स भी हमारे पास स्फेरिकल, आपके पास बच्चे हमारे पास शेप के हो सकते हैं, स्फेरिकल शेप के आपके पास हो सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है बच्चे, ये हमारे पास वो सारी मैकेनिकल प्रॉपर्टी शो करते हैं जो कि पार्टिकल शो करता है।
यानी कि एक तरीके से ये कॉर्पोस्कल्स के पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया, आपके पास सॉरी ये मोमेंटम है, नॉट मोमेंट ऑफ इनर्शिया, मोमेंटम है, काइनेटिक एनर्जी है, और इनको फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकता है, और ये हमारे पास लाइट को एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रेवल करवा देते हैं। तो ये न्यूटन थ्योरी ऑफ लाइट थी, और उन्होंने बड़ी सक्सेसफुली इस थ्योरी से कुछ चीजें एक्सप्लेन की। जैसे उन्होंने एक बात समझाने की कोशिश की कि हमारे पास ये कॉर्पोस्कल्स रिफ्लेक्ट भी कर जाते हैं, ये बच्चा हमारे पास रिफ्लेक्ट कर जाते हैं, ये रिफ्लेक्ट कर जाते हैं, ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस से हमारे पास रिफ्लेक्ट करते हैं ऑन द अकाउंट ऑफ द रिपल्सिव फोर्सेस। रिफ्लेक्टिंग सरफेसेस हम स्मूथ बना देते हैं बच्चा, और उनसे ये पार्टिकल आपके पास क्या कर जाते हैं, रिपेल कर जाते हैं। ये पार्टिकल उन सरफेस पे गिरते ही आपके पास क्या हो जाते हैं, रिपेल हो जाते हैं, इस मीडियम से ये आपके पास रिपेल हो जाते हैं। और बोला गया इसी वजह से हमारे पास यहाँ पर लाइट जो होती है वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस से वापस आ जाती है। ऐसा उन्होंने बोला कि रिफ्लेक्टिंग सरफेस इन कॉर्पोस्कल्स को क्या कर देती है, रिपेल कर देती है, कुछ ऐसा होता होगा जिससे रिपल्शन क्रिएट हो जाती है, और ये कॉर्पोस्कल्स वापस आपके पास आ जाती है। फिर हमारे पास उन्होंने बोला कि यहां पर हमारे पास रिफ्रैक्शन को भी उन्होंने समझाने की कोशिश की। उन्होंने बोला कि हमारे पास अगर यहाँ पर मेरे पास आपके लिए एक रेयरर मीडियम है और नीचे मेरे पास एक डेंसर मीडियम है, तो कॉर्पोस्कल्स क्या करते हैं, वो हमारे पास एक मीडियम से, एक ट्रांसपेरेंट मीडियम से जब दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर ये वापस क्यों नहीं गए, ये अब रिपल्शन क्यों नहीं हुई। तो उन्होंने बोला कि हमारे पास ट्रांसपेरेंट मीडियम जो होता है उसके पार्टिकल्स, जो ट्रांसपेरेंट मीडियम के जो पार्टिकल्स होते हैं वो हमारे पास इसको क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। ट्रांसपेरेंट मीडियम के जो पार्टिकल्स होते हैं, ये मीडियम के पार्टिकल्स हैं, ये आपके पास क्या करते हैं, दे अट्रैक्ट, ये आपके पास अट्रैक्ट करेंगे किसको, दे विल अट्रैक्ट द कॉर्पोस्कल्स, ये हमारे पास इस कॉर्पोस्कल्स को अट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं। अब बताओ क्या हमारे पास डेंसर मीडियम के पास ज्यादा पार्टिकल्स होते हैं या फिर रेयर मीडियम के पास ज्यादा पार्टिकल्स होते हैं, बताओ शाबाश। तो हमारे पास डेंसर मीडियम के पास ज्यादा पार्टिकल्स हैं, तो इसका मतलब ये सारे पार्टिकल इस आते हुए कॉर्पोस्कल्स, उसने बोला कि लाइट के अंदर छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं। उन्होंने बोला कैसे, बोला कि अपने आसपास देखो, हवा है, तो बोलते हैं हाँ हवा है, हवा किससे बनी हुई है, तो आप बोलोगे एटम से, एटम्स दिखाई देते हैं, नहीं दिखाई देते, तो इस लाइट के अंदर क्या कॉर्पोस्कल्स नजर आते हैं, तो बोलेंगे नहीं, नजर तो नहीं आते हमें, लेकिन कॉर्पोस्कल्स से मिलके ये लाइट बनी हुई है। जैसे हवा के अंदर एटम्स हैं, वैसे उन्होंने बोला कि लाइट के अंदर क्या है, हमारे पास कॉर्पोस्कल्स है। हालांकि ये चीज इससे भी पहले, बोलते तो हम कि न्यूटन ने दी थी, पर इनसे भी पहले एक और साइंटिस्ट थे, डिकास्टे, उन्होंने इस थ्योरी को यहाँ पर प्रोवाइड किया था कि लाइट के पास डिस्क्रीट नेचर है। तो लाइट हमारे पास डेंसर मीडियम है, डेंसर मीडियम के पास पार्टिकल्स की संख्या, नंबर ज्यादा है, तो ये पार्टिकल्स क्या करेंगे, इस लाइट को एकदम से अट्रैक्ट कर देंगे, ये एकदम से इसको अपनी तरफ खींचेंगे, और जैसे ये अपनी तरफ खींचेंगे तो बताओ, अकॉर्डिंग टू दिस न्यूटन थ्योरी ऑफ द कॉर्पुस्कुलर थ्योरी ऑफ द लाइट, यहां पर वेलोसिटी इन द डेंसर मीडियम आपके पास क्या हो जानी चाहिए, ये आपके पास ग्रेटर देन द वेलोसिटी इन द रेयरर मीडियम। बस यहां पर हमारे पास जो है मार खाएगी, यहां पर बच्चा हमारे पास मार खाई बच्चे आपके पास इस न्यूटन थ्योरी में। न्यूटन थ्योरी यहां फेल हुई, सबसे पहले यहां पर फेल हुई क्योंकि न्यूटन की थ्योरी ने यह बोला कि डेंसर मीडियम के अंदर स्पीड ऑफ लाइट ज्यादा हो जानी चाहिए, क्योंकि वो पार्टिकल्स को क्या करते हैं बच्चे, अट्रैक्ट करेंगे, ज्यादा पार्टिकल्स है, खींचेंगे उसको अपनी तरफ। लेकिन ये चीज तो बच्चा हमारे पास क्या हो जाती है, कॉन्ट्राडिक्ट बच्चा हमारे पास हो जाती है, पूरी तरह से कॉन्ट्राडिक्ट होगी। यानी कि ये इस थ्योरी की आपके पास क्या बन गई, मेरिट बन गई कि डीमेरिट बन गई, तो ये बच्चा हमारे पास डीमेरिट बन गई। हाँ, जो रिफ्लेक्शन है वो अच्छे से समझाई जा रही थी, और वही चीज बच्चा हमारे पास यहाँ पर क्या बन जाती है, मेरिट बन जाती है, कि ये मेरिट बन गया कि रिफ्लेक्शन आपको समझ में आई। और यही नहीं, आगे चल के इस थ्योरी पे बेस्ड जब हमने और भी कई चीजों को समझने की कोशिश की, फॉर एग्जाम्पल डॉपलर इफेक्ट नहीं समझ पाए, पोलराइजेशन नहीं समझ पाए, इंटरफेरेंस नहीं समझ पाए, डाइफ्रैक्शन नहीं समझ पाए,
इसके अंदर बच्चे हमारे पास एक और डिमेरिट है, दिस थ्योरी वाज फेल टू एक्सप्लेन। ये फेल टू एक्सप्लेन होगी क्या क्या हमारे पास, द रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। देखो समझाने की तो कोशिश की, ऐसा नहीं है कि यहां पर उसने क्यों नहीं बोला कि लाइट जो होती है वो अपने पाथ को क्यों चेंज करती है, समझा दिया उसने। उसने बोल दिया मीडियम के पार्टिकल्स इसको खींचते हैं, जिससे एक फोर्स डेवलप हो जाती है, जिससे इसका रास्ता चेंज हो जाता है, ये उसने समझा दिया। इस रिफ्रैक्शन में सिर्फ ये वो इस चीज को नहीं समझा पाया कि वेलोसिटी इस थ्योरी के हिसाब से वेलोसिटी इन द डेंसर मीडियम ग्रेटर हो जाती है एज कंपेयर टू द रेयर मीडियम। और यहां पर फेल टू एक्सप्लेन इंटरफेरेंस ऑफ द लाइट वेव, interference of the light wave. It failed to explain the diffraction of the light wave. It failed to explain the polarization of the light wave. यानी ये सारी की सारी चीजें इस थ्योरी से एक्सप्लेन नहीं हो पाई, और सबसे ज्यादा प्रॉब्लम यहां पर उसने क्रिएट की ये वाली। और मैं आपको बताऊं बच्चे, उसने इस थ्योरी को प्रपोज किया था, ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, 44th एक्सपेरिमेंट के बाद। जब उसने 44th एक्सपेरिमेंट किया उसके बाद बच्चे, और एक्सपेरिमेंट क्या था, 2 प्रिज्म उसने लिए और एक तरफ से व्हाइट लाइट को डाला और दूसरी तरफ से भी व्हाइट लाइट बाहर निकली। ये एक्सपेरिमेंट उसने बोला यही प्रूफ है, उसने बोला यही प्रूफ है कि लाइट कॉर्पस्कल्स की बनी होती है। तो उसको किसी ने बोला कि हमारे पास ये फिर अलग अलग कलर क्यों आ रहे हैं, तो उसने बोला कि जब लाइट इस पर्टिकुलर प्रिज्म में से निकलती है तो कॉर्पस्कल जो होते हैं उनके साइज शेप पे फर्क पड़ जाता है, जिसकी वजह से हमारे पास आपको वो कॉर्पस्कल्स अलग अलग नजर आते हैं। और फिर जब बोला, उसने बोला कि प्रिज्म को मैंने दोबारा रखा तो कॉर्पस्कल्स फिर इकट्ठे हो गए, और इसका मतलब लाइट के पास अलग अलग तरह के कॉर्पस्कल्स हैं, रेड कलर का अलग है, वॉयलेट कलर का अलग है, इनकी साइज अलग है। कह सकते हैं, सोचने वाली बात है, ज्यादा डेप्थ में नहीं जाना। और एक प्रॉब्लम यहां पर क्रिएट हुई, बस एक प्रॉब्लम, और वो प्रॉब्लम क्या बच्चे, कि हमारे पास एक तो वेलोसिटी इन डेंसर मीडियम ग्रेटर देन रेयर मीडियम हो गया, और दूसरा इंटरफेरेंस जो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, डाइफ्रैक्शन जो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, पोलराइजेशन जो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, ये फेल टू एक्सप्लेन हो गया। तो न्यूटन की थ्योरी हमारे पास यहां पर खत्म होगी, न्यूटन की थ्योरी बच्चे हमारे पास यहां पर खत्म होगी। इसके बाद बच्चा हमारे पास यहां पर थ्योरी आई हाइगन्स थ्योरी। ये हाइगन्स थ्योरी है जिसको आगे चल के हम डिटेल के अंदर पढ़ेंगे, यही हमारा चैप्टर है। हमारे चैप्टर के अंदर हमने हाइगन्स थ्योरी है और हमने इसी को यहां पर स्टडी करना है, और यही थ्योरी बेसिस ऑफ वेव ऑप्टिक्स है। दिस इज द बेसिस ऑफ द वेव ऑप्टिक्स, यही हमारे पास बेसिस है वेव ऑप्टिक्स की। हाइगन ने एक बड़ी खतरनाक सी चीज बोली, आप उसके साथ एग्री भी करोगे डिसएग्री भी करोगे। पहली चीज इन्होंने ये बोली कि लाइट हमारे पास एक वेव है। पहली चीज तो इन्होंने ये बोली कि लाइट एक वेव है, और ये कैसी वेव है, तो उन्होंने बोला ये हमारे पास लॉन्गिट्यूडिनल वेव है, लॉन्गिट्यूडिनल वेव है। रिमेंबर जेम्स बॉन्ड अपनी इंट्रोडक्शन क्या कहता है, माय नेम इज बॉन्ड, जेम्स बॉन्ड। वैसे ये बोलेगा कि लाइट इज अ वेव, लॉन्गिट्यूडिनल वेव, लाइट इज अ वेव, लॉन्गिट्यूडिनल वेव। लॉन्गिट्यूडिनल वेव के लिए आपको +1 के अंदर एक चैप्टर दे रखा होता है, जिसके अंदर पता लगता है लॉन्गिट्यूडिनल वेव कैसे चलती है, जिसमें पार्टिकल्स ऑफ द मीडियम हमारे पास कैसे मूव करते हैं, टू एंड फ्रो। ट्रांसवर्स के अंदर बच्चे हमारे पास कैसे मूव करते हैं, परपेंडिकुलर टू दी प्रोपोगेशन ऑफ द वेव। यहां पर ये टू एंड फ्रो मूव करते हैं, और इसको चलने के लिए अब खतरनाक चीज है, एक मीडियम की भी जरूरत है। इसको चलने के लिए एक मीडियम की भी जरूरत है, और उन्होंने मीडियम भी प्रपोज किया। उन्होंने जो मीडियम प्रपोज किया उसका नाम था ल्यूमिनिफेरस एथर, ल्यूमिनिफेरस एथर, ल्यूमिनिफेरस एथर। ये बच्चे स्टिल हमारे पास क्या है बच्चे, अभी तक भगोड़ा है, यानी कि ये अभी तक हमारे पास क्या हम बोल सकते हैं, भगोड़ा है, यानी कि ये अभी तक हमको मिल नहीं पाया। उन्होंने बोला कि लाइट एक लॉन्गिट्यूडिनल वेव है, जिसको चलने के लिए एक मीडियम की जरूरत है, जिसका नाम उन्होंने ल्यूमिनिफेरस एथर रखा। भगोड़ा क्यों है बच्चे, क्योंकि इसको ढूंढने के लिए नासा हर साल बच्चे एक एक्सपेरिमेंट करती है, जिसको हम बोलते हैं
मॉर्ले एक्सपेरिमेंट। सो इसके लिए एक एक्सपेरिमेंट किया जाता है विच इज कॉल्ड द माइकलसन मॉर्ले एक्सपेरिमेंट, क्योंकि ये थ्योरी की कई चीजें सच साबित हुई, कुछ सालों के बाद सच साबित हुई, तो हो सकता है कि ल्यूमिनिफेरस एथर भी हमारे आसपास एग्जिस्ट करते हैं। हाइगन्स ने बोला कि ये पूरी तरह से वैक्यूम नहीं है, वैक्यूम के अंदर एक मीडियम है जिसका नाम उन्होंने क्या रखा, ल्यूमिनिफेरस एथर। ल्यूमिनिफेरस एथर की प्रॉपर्टीज काफी कॉन्ट्राडिक्टरी थी। अब एक बात बताओ बच्चे, मुझे एक चीज बताओ, एक चीज समझाओ, वेलोसिटी जो आपके पास होती है वेव की, वो किन दो फैक्टर्स पे डिपेंड करती है? अगर मैं आपको बोलूं तो ये किन किन दो फैक्टर्स पे डिपेंड करती है हमारे पास, अगर मैं आपको पूछूं तो ये बच्चा हमारे पास दो फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। एक आपके पास अगर देखा जाए तो डेंसिटी, अगर मैं साउंड वेव की बात करता हूं फॉर एग्जांपल साउंड वेव, और दूसरा बच्चा हमारे पास प्रेशर, इन दो चीजों पे डिपेंड करती है। और ल्यूमिनिफेरस एथर को बोला गया, या मैं उसको बोल सकता हूं, मैं इसके लिए और भी बढ़िया टर्म यहां पर यूज कर लेता हूं बच्चे, और ये बढ़िया टर्म है आपके पास इलास्टिसिटी का कांस्टेंट। देखिए वेव चलती कैसे, मुझे एक बात बताओ, किसी भी मीडियम के अंदर वेव चलने के लिए दो चीजें चाहिए, मीडियम के पास इलास्टिसिटी होनी चाहिए, अगर इलास्टिसिटी नहीं है तो वेव चल नहीं पाएगी। सोच के देखो, अगर उसके पास इलास्टिसिटी नहीं है तो मीडियम के पार्टिकल्स टू एंड फ्रो मूव नहीं करेंगे। ई का मतलब इलास्टिसिटी और रो का मतलब डेंसिटी। उन्होंने बोला कि वेलोसिटी ऑफ जो वेव है वो इलास्टिसिटी और रो डेंसिटी पे डिपेंड करेगी। अब बोला गया कि इस ल्यूमिनस फेरस एथर की जो इलास्टिसिटी है ये काफी हाई है, बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा मतलब तभी तो स्पीड ऑफ लाइट सबसे तेज है, लेकिन डेंसिटी जो हमारे पास है वो काफी लो है। ये डेंसिटी आपके पास काफी लो है, ये प्रॉपर्टीज खुद के अंदर कॉन्ट्राडिक्टरी है, ये प्रॉपर्टीज बच्चे खुद में बहुत कॉन्ट्राडिक्टरी है बच्चे, ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि अगर आप किसी चीज को इलास्टिक बनाते हो तो उसमें मास तो होना चाहिए ना आपके पास, और हम बोल रहे हैं कि आप डेंसिटी को कम कर दो और इलास्टिसिटी को बढ़ा दो, ये कभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि इलास्टिसिटी तभी आएगी जब आपकी डेंसिटी ठीक ठाक होगी। तो ये कॉन्ट्राडिक्टरी प्रॉपर्टी है। तो ये भगोड़ा आपके पास, 2 मिनट लोग कहीं रुक जा, ये हमारे पास एक भगोड़ा मीडियम है, यानी कि हम बोलते हैं कि मे भी हो सकता है कि हमारे आसपास हो, हम ये मना नहीं करते हैं, क्योंकि हमारी सारी थ्योरी इस एथर पे बेस्ड है। हम इसके लिए हर साल पता नहीं कितना पैसा खर्च करते हैं माइकलसन मॉर्ले एक्सपेरिमेंट को करने के लिए, कितना हम यहाँ पर पैसा खर्च करते हैं, लेकिन आज तक हमें ये एथर का कोई भी प्रेजेंस नहीं मिल पाया, और हम करते रहेंगे। और कई लोग बोलते हैं कि आप ढूंढ क्यों रहे हो, इतना पैसा क्यों खर्च कर रहे हो, हम बोलते हैं क्यों, क्योंकि बोलते हैं कि इसके हिसाब से तो ये प्रॉपर्टी ही कॉन्ट्राडिक्टरी है। खुद हाइगन्स बोलते हैं कि इलास्टिसिटी बहुत हाई है और डेंसिटी बहुत कम है, ये तो कॉन्ट्राडिक्टरी प्रॉपर्टी है, ऐसा कोई मटेरियल एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता नेचर के अंदर। खैर हम इसके ऊपर बाद में बात करेंगे, ये डिस्कशन का पॉइंट ऑफ व्यू है, हम इसको यहाँ पर छोड़ देते हैं, ये साइंटिस्टों के लिए है कि वो इसके ऊपर क्या काम करेंगे, हमारा काम सिर्फ हाइगन्स की थ्योरी को समझना। उन्होंने बोला कि लाइट वेव एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है जो एक मीडियम के अंदर चलती है, ल्यूमिनिफेरस एथर पे आपके पास चलती है, लेकिन इस ये थ्योरी के अंदर भी अभी तक हमारे पास गड़बड़ है, हमको समझ में नहीं आई ये थ्योरी, क्योंकि जिस मीडियम की आपके पास हाइगन्स साहब बात करते हैं वो मीडियम तो हमें मिला ही नहीं, तो फिर हम इस थ्योरी को क्यों माने, क्योंकि ये आधी सच है आधी आपके पास बच्चे आपके पास झूठ है। लेकिन यहां से बच्चा हम सब कुछ समझा पाए इस थ्योरी से, रिफ्लेक्शन बिल्कुल समझा पाए, रिफ्रैक्शन बिल्कुल समझा पाए, इनफैक्ट जो आपके पास रिफ्रैक्शन न्यूटन साहब नहीं समझा पाए वो इन्होंने समझा दी। नेक्स्ट हमारे पास इंटरफेरेंस समझा दी इन्होंने, नेक्स्ट हमारे पास पोलराइजेशन समझा दी इन्होंने, डायफ्रैक्शन समझा दिया इन्होंने, इन्होंने कोई भी ऐसी चीज नहीं थी जो ये समझा नहीं पाए, इन्होंने सब कुछ समझा दिया, अपनी थ्योरी से सब कुछ समझा दिया कि इंटरफेरेंस लोबी वेव थ्योरी से, रिफ्लेक्शन लोबी वेव थ्योरी से, और हमारे पास पोलराइजेशन ये भी इन्होंने समझा दिया कि हाइगन थ्योरी बिल्कुल कामयाब है। लेकिन हमें प्रॉब्लम किस चीज से, हमें प्रॉब्लम एक तो ये है कि ये इस वेव को क्या मानते हैं बच्चे, लॉन्गिट्यूडिनल वेव, दूसरा ये बोलते हैं कि ये वेव एक मीडियम के अंदर ट्रेवल करती है, जो सच बात नहीं। जी लोकेश अब आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं।
बोलो बच्चे। सर अगर ये ल्यूमिनस फेरस ईथर एग्जिस्ट नहीं करता तो हाइजेंस ने कैसे प्रूव कर दिया कि वेव इस मीडियम पे डिपेंड कर रहा है? मुझे एक बात बताओ बच्चे, अब आपको अगर मैं कोई चीज यहाँ पर बोलूंगा तो उस केस के अंदर आपके पास भी जवाब नहीं होगा। कभी तूने इलेक्ट्रॉन देखा है? नो सर। नहीं देखा ना। मतलब कि मैं तुझे बोलूं कि ये मेरे आसपास इलेक्ट्रॉन्स है, तू मानेगा नहीं। या आप किसी ऐसे पर्सन को जो नॉन साइंस बैकग्राउंड से, उसको आप बोलो कि इस बिजली के अंदर इलेक्ट्रॉन्स की वजह से बिजली आती है, तो वो कभी मानेगा नहीं, हाँ या ना? वो तो कभी मानेगा नहीं। वो तो कभी ये भी नहीं मानेगा कि मैं जो आपसे बात कर रहा हूं तो ये साउंड वेव ट्रेवल कर रही है, मीडियम के पार्टिकल्स टू एंड फ्रो मूव कर रहे हैं, हाँ या ना? तो बात बच्चे यस हमारे पास ये है कि ये उनका बिलीफ था। बेटा देखो, उसकी थ्योरी को हम गलत, हम ये नहीं बोल रहे कि वो पूरी थ्योरी गलत है, हम बोलते हैं उसकी थ्योरी का ये पार्ट है जो गलत है आपके पास, कि वो ये मान के चल रहे हैं। अब थ्योरी है तो सही है बच्चे, हमको तो पढ़नी पड़ेगी, अब हम क्या करें? अब उनके दिमाग में क्या चल रहा था वो तो हम नहीं जान सकते, लेकिन हाँ, हम ये सर। तो बोल सकते हैं कि उन्होंने स्टेटमेंट क्या दी थी। बेटा उसको हम तो ये बोलेंगे ना कि उसने स्टेटमेंट क्या दी थी, हम याद तो रखेंगे ना उसके अंदर से कि उन्होंने ये आपके स्टेटमेंट दी थी कि ल्यूमिनिफेरस एथर नाम की चीज बच्चे एग्जिस्ट करती है। उस वक्त के साइंटिस्टों ने तो बहुत सारी चीजें बोली थी। कई साइंटिस्ट थे जिन्होंने पहले ये बोला था अर्थ सेंटर है। 2 मिनट रुक जा रोनित, रोनित मैं क्वेश्चन ले लेता हूँ, मैं इसको पहले कंप्लीट कर लूँ अपना क्वेश्चन, बस संभाल के रख, उसको भूलना नहीं। तो पहले तो लोग बोलते थे कि अर्थ सेंटर है और बच्चा हमारा सन मूव करता है, देखने वाले पर्सन भी ये बात बोलेंगे। किसी ने बोला नहीं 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 ऐसा नहीं है, ऐसा मत समझो, आप इस बात को समझो कि हमारी जो अर्थ है वो गोल घूम रही है और जो सन है बच्चा हमारे पास वो सेंटर पे। जियोसेंट्रिक थ्योरी, हीलियोसेंट्रिक थ्योरी, हम दोनों थ्योरीज पढ़ते। कई थ्योरीज टाइम टू टाइम बच्चा हमारे पास आती हैं, कुछ अच्छी चीजें दे के चली जाती हैं और कुछ बच्चे बुरी दे के चीजें दे के चली जाती है। आज से 10 साल पहले स्ट्रिंग थ्योरी चली थी, अगर आप में से किसी बच्चे को याद है, जिसने बोला ये दुनिया के अंदर जितने पार्टिकल्स है वो एक स्ट्रिंग की ऑसिलेशन के ऊपर एग्जिस्ट करते। कहां गई वो थ्योरी? गायब होगी अपने आप। लेकिन उस थ्योरी से कई इंपॉर्टेंट चीजें हमने निकाल ली जो कि कुछ चीजों को एक्सप्लेन कर सकती है। कुछ चीजों को, नेचर को समझना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, तो हम छोटी छोटी चीजों को निकालते हैं। हालांकि ये बच्चा हमारे पास एग्जिस्ट नहीं करता है, पर ये हम देखो, मैं क्या बोल रहा हूँ, नासा हर साल पैसा खर्च भी तो कर रही है लोकेश, हाँ या ना? मुझे पता है वो आज यस तक सर। नहीं मिला, लेकिन बच्चे हम एक्सपेरिमेंट तो कर रहे हैं, हाँ या ना? आपको पता है भगवान आप में से किसी लोगों ने नहीं देखे, लेकिन आप रोज पूजा तो करते हो, आप मंदिर तो जाते हो। मंदिर कोई पर्सन, अब आप जाके बोलो, सॉरी फॉर माय वर्ड्स, लेकिन आप मंदिर में जाकर बोलो बच्चे कि भगवान तो हमने कभी देखे नहीं। आपने पुजारी आपने देखे, बोले कि मूर्ति, बोले मूर्ति क्या है? भगवान देख के बताओ ना। वो जो पूरी दुनिया चला रहा है, कहाँ चला रहा है दुनिया भाई? कैसे चला रहा है दुनिया? कहाँ पर चला रहा है वो दुनिया? तो आप बोलो वो भगवान आपने देखे नहीं, आप पूजा क्यों कर रहे हो? बिलीफ। बात बच्चा हमारे पास एक बिलीफ से होती है, उस बिलीफ को हम चेक करते जा रहे हैं, चेक करते जा रहे हैं। अब हम इसके ऊपर फिर पैसा क्यों खर्च कर रहे हैं? क्योंकि इस पर्टिकुलर थ्योरी से ये वाली चीज, ये वाली चीज, ये वाली चीज और ये वाली चीज एक्सप्लेन हो रही है। लेकिन प्रॉब्लम ये बच्चे कि इसको ढूंढने के लिए हम जितना पैसा लगा रहे हैं ये हमको मिल नहीं रहा। हम ये नहीं बोलते कि ल्यूमिनिफेरस एथर एग्जिस्ट नहीं करता, हम बोलते हैं ये एग्जिस्ट कर रहा है, पर ये बच्चे क्या हो चुका है हमारे पास से, बताओ शाबाश, भगोड़ा है। मतलब कि ये भागा हुआ है हमसे, इसको पकड़ने की हम कोशिश कर रहे हैं। और कॉन्ट्राडिक्टरी, और फिर कई लोग आ जाते हैं मेरे जैसे, अब आप चले जाओ, कई लोग आपके, आप कोई भी बात करोगे आपको उन्होंने अपोज करना होता है, तो वही है। अब मेरे जैसा कोई पर्सन आएगा, मतलब हटा इस थ्योरी को, बोले क्यों? अरे ये लॉन्गिट्यूडनल वेव बोलता है, लॉन्गिट्यूडनल तो है नहीं, ये मीडियम बोलता है, मीडियम तो चाहिए नहीं इसको, ये चीजें बोलता है, ये तो सारी चीजें गलत है। पर हम इसके लिए इस थ्योरी को थोड़ी ना बच्चे हम यहाँ पर गलत पूरा बोल सकते हैं। तो ये थ्योरी पार्शियल ठीक है और पार्शियल गलत। तो इस वजह से बच्चे हम थ्योरी को पढ़ रहे हैं, हम साइंटिस्ट नहीं है। एक बात समझो कि हम एक तरीके से फैक्ट्स देख रहे हैं, हिस्ट्री पढ़ रहे हैं कि हिस्ट्री में किस किस लोगों ने क्या क्या डिस्कवरी की, बस ये चीज है, इसको ऐसे समझो। ठीक है लोकेश, ये डिस्कशन नेवर एंडिंग है। मुझे पता है जितने सर डिससेटिस्फाइड तुम हो उतने मैं भी डिससेटिस्फाइड हूँ इस थ्योरी से। हाँ बोलो सर ना वैसे फिर। हाइजेंस में
इस ईथर में कौन सी प्रॉपर्टी देखी कि उसने बोल दिया कि ये एग्जिस्ट कर ये रहा है? बच्चे प्रॉपर्टी नहीं होती। अब मुझे एक बात बता कि बेंजीन का स्ट्रक्चर उसको कैसे पता लगा था? आपको उसकी कहानी पता है बेंजीन के स्ट्रक्चर की? मुझे एक बात बताओ, नो सर। बेंजीन के स्ट्रक्चर की कहानी पता है आपको? कि रात को वो सोया, उसको 2 से 3 बार एक सपना है कि एक सांप अपनी पूंछ को अपने मुंह से पकड़ रहा है, कुछ ऐसा मैंने सुना। जो मुझे नहीं पता कि ये सच कहानी है कि झूठ कहानी है, तो उसने सुबह उठ के बेंजीन का स्ट्रक्चर बना दिया, वो आज तक चला हुआ। ऐसे बच्चे हमारे पास, अगर आप रामानुजम की बात करें तो वो बोलते थे कि मुझे जो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होता था तो रात को कोई देवी आती थी, नामगिरी देवी, जिनका नाम उन्होंने रखा था नामगिरी देवी, और वो मुझे बताती थी कि इस क्वेश्चन का सोल्यूशन क्या, सही क्या गलत क्या, हमें क्या पता। अब इन्होंने क्या सोचा क्या नहीं सोचा, ये इनकी सोच है। मेरी बात को आप समझ पा रहे हो? ये इनकी सोच है। हमको सिर्फ ये देखना है इसमें से अच्छा क्या है। गन्ना आप लेके आते हो, नारियल लेके आते हो, तो उसका छिलका भी खाओगे क्या? जो काम की चीज है वो खाओ, निकाल दो बच्चे। अब आप ये बोलो कि सर आप सब्जी मंडी गए थे, आप क्या सोच के केले लेके आए? केले तो सर आप लेके आए, आपको पता था कि छिलके नहीं खाए जाते हैं, आप छिलके छिलके क्या सोच के लेके आए? तो मैं क्या जवाब दूंगा? मैं बोलूंगा छिलके के साथ मिलते हैं यार। हाँ या ना? अटपटा जवाब है, मैं जानता हूं मेरा जवाब अटपटा है, नो डाउट। इसके अंदर थ्योरी है। या तो बच्चे हम ये बोले कि ये थ्योरी एग्जिस्ट नहीं करती, मैं ये हटा देता हूँ सारी चीजें और मैं आपको सिर्फ काम की चीजें बता देता हूँ, तो उसमें आपकी भी डिस्कशन खत्म, मेरी भी डिस्कशन खत्म। और आपके पास क्वेश्चन पूछने का हक मैंने छीन लिया। मैं आपका क्वेश्चन पूछने का हक कब छीनूंगा? जब मैं आपको प्रॉपर चीज नहीं बताऊंगा। हाँ या ना? इस बात से तो एग्री करते हो ना? अब आप क्वेश्चन क्यों पूछ रहे हो? क्योंकि मैं आपको सही चीज बता रहा हूं कि ये चीज सही है, ये गलत। अब आप क्वेश्चन पूछो और मेरे साथ बैठ के क्वेश्चन करो, हम डिस्कस करेंगे क्या सही और क्या गलत। ठीक? तो जो गलत है वो गलत है, जो सही है हम उसके ऊपर फोकस करेंगे। अब रोनित का भी क्वेश्चन है, नहीं तो क्वेश्चन मुझे बोलेगा सर मेरा क्वेश्चन नहीं लिया। जी रोनित, सर मतलब बोल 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 बोल। नो, एक्चुअल में तो ये प्रैक्टिकली कभी हुए ही नहीं ना एक्सपेरिमेंट, मतलब ये सारी थ्योरी है बस। नहीं ये हम कह सकते हो बच्चे हमारे पास कि ये थ्योरेटिकल चीज है। थ्योरेटिकल हमने मतलब कि थ्योरी क्या चीज होती है बच्चे? थ्योरेटिकल फिजिक्स एक ऐसी चीज है जिसके अंदर आप चैलेंज कर सकते हो। मेरा एक स्टूडेंट है बच्चे, रोज उसका 1 या 2 दिन के बाद मैसेज आता है, वो किसी ना किसी थ्योरी को चैलेंज करके बैठा होता है और काफी हद तक सही भी होता है वो, काफी हद तक। कभी आप मेरे से बात करोगे, अभी तो चलो टाइम नहीं है हमारे पास इतना बात करने का, लेकिन वो जो बातें करता है वो बिल्कुल सही बातें करता है। वो केमिस्ट्री, मैथ्स, फिजिक्स वो कोई भी उठा लेता है, बायो सर ये कैसे हो गया? मैं बोलता बात तो तू सही कह रहा है कि ये कैसे हो गया सर, ये जो थ्योरीज चल रही हैं। क्योंकि बेटा अगर थ्योरीज बिल्कुल सही बन जाए तो फिर बच्चे साइंस भी तो एक रिलीजन बन के रह जाएगा कि आप क्वेश्चन नहीं उठा सकते। साइंस और रिलीजन में फर्क क्या है? आप मुझे चैलेंज कर सकते हो, आप और मैं और आप मिलके बच्चे उस साइंटिस्ट को चैलेंज कर सकते हो, काके तूने ये कैसी थ्योरी दे दी भाई, इसमें गड़बड़ है। तो गड़बड़ है तभी तो आगे बढ़ने का प्रोग्रेस हो गया ना बच्चे। हाँ या ना? आपको जब कोई ऐप डेवलप होता है तो उसके अंदर बच्चे हमारे पास बेटरमेंट के चांसेस होते हैं, तो उसका नया वर्जन आता है, नया वर्जन। तो उसे सिर्फ थ्योरी दी बच्चे हमारे पास, और थ्योरी से प्रूव भी करना है। अब देखना न्यूटन की थ्योरी क्यों फेल हुई, क्योंकि बच्चे उसकी मेन प्रॉब्लम यहां पर फंसी बच्चे, ये फंसी। अगर उसकी प्रॉब्लम यहां नहीं फंसती बच्चे, बताओ शाबाश, अगर ये प्रॉब्लम यहां नहीं फंसती उसकी, तो आप ये मान के चलो कि आज हम हाइगन्स थ्योरी को नहीं मानते, हम किसकी थ्योरी को मानते। और ये अगर वो ये भी एक्सप्लेन कर जाती है उसकी थ्योरी, तो आज हम न्यूटन की थ्योरी पढ़ रहे होते लाइट की एज कंपेयर टू दी हाइगन्स थ्योरी। ठीक है? क्लियर है बच्चे? तो बिल्कुल तू सही कह रहा है। इसको हम सिर्फ बोलते हैं जो एक्सपेरिमेंट्स हुए रिफ्लेक्शन का, रिफ्रैक्शन का। अब सोचना न्यूटन ने कितनी अच्छी चीज बताई कि लाइट के अंदर कॉर्पस्कुलर्स हैं और वो इस दीवार से टकराते, दीवार उसको रिपेल करती है और वो वापस चले जाते। देखने में बड़ा अटपटा लगता है, सर ऐसा होता है क्या? पर उसने थ्योरी दी और हम मानते हैं भाई वो बिल्कुल हो सकता है सही हो सकता है सही हो बच्चे हमारे पास। तो ये बिल्कुल तेरी सही बात है, ये थ्योरी है। और इस थ्योरी से हमने जो एक्सपेरिमेंट्स है उनको एक्सप्लेन किया, वो फिट हो गए, वो बच्चे हमारे पास उसमें फिट हो गए। जैसे कहीं पर कोई खाली जगह थी, आपने जो सामान डाला वो उसमें फिट हो गया, तो बोले फिट हो गया तो मतलब ये चीज इसी के लिए बनाई गई थी। ठीक है? क्लियर है बच्चे? यस सर। हाँ बोलो बोलो लोकेश। सर न्यूटन ने बोला कि लाइट में कॉर्पस्कुलर्स है और प्लैंक्स ने बोला था कि लाइट अभी में प्लैंक्स फोटॉन्स है। आते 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 काके आते, रुक जा काके, रुक जा, अभी आते। पहले तो यहाँ तक तो क्लियर हो गया, बाकी यहाँ तक की तो लड़ाई खत्म। इसके बाद एक और बंदे आए और एक और पर्सन है मैक्सवेल।
अब बेटा ये मैक्सवेल एक और आया, कहता ये कैसे हो सकता है, उसने एक नई थ्योरी दे दी मैक्सवेल ने। उसने बोला कि भाई ये जो लाइट है आपके पास, पहले तो ये समझो कि लाइट मेरे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है। वो एक नई बात लेके आ गए कि ये तो अच्छा वेव्स है, उसने बोला वेव्स है और ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है। और उसने बोला यहाँ पर इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड, ये दोनों की दोनों ऑसिलेशंस प्रेजेंट। जमाना वैसा था, इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म का जमाना था, और ये दोनों ऑसिलेट्स करती है। मैग्नेटिक फील्ड अगर यहाँ ऑसिलेट कर रही है और इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर ऑसिलेट कर रही है, और इन ऑसिलेशंस की वजह से हमारे पास क्या प्रोड्यूस हो जाती है, आपके पास एक आपके पास यहाँ पर लाइट जो है वो आपके पास प्रोड्यूस हो जाती है। उसने इस थ्योरी को बोला। और उसने एक और चीज बोली कि जो लाइट है वो नॉन मैकेनिकल वेव है। नॉन मैकेनिकल, उसको मीडियम में चलने की किसी किस्म की कोई जरूरत नहीं है। और साथ ही साथ बच्चे हमारे पास उसने एक और चीज बोली कि लाइट आपके पास ट्रांसवर्स नेचर की है। तो भैया ये तो बड़ा गड़बड़ झोला हो गया, तो बड़ा गड़बड़ हो गया। वो एक नई चीज के साथ आ गया। अब लोग इसके पीछे भागने लग गए कि अच्छा इलेक्ट्रिक कंपोनेंट है, मैग्नेटिक फील्ड का कंपोनेंट है। बात तो ये आदमी सही कह रहा है, क्योंकि इसको चलने के लिए किसी मीडियम की जरूरत नहीं होती, वैक्यूम में चला जाता है। तब तक ये एस्टेब्लिश हो चुका था कि सन और अर्थ के बीच में वैक्यूम है, हमारा इंटरस्टेलर स्पेस में कोई पार्टिकल, कोई मीडियम नहीं है। लोगों ने इसको भी एक्सेप्ट कर लिया। और फिर बच्चा हमारे पास है प्लैंक भाई साहब। प्लैंक कहाँ पीछे हटने वाले थे, प्लैंक्स ने एक और हाइपोथेसिस दे दी। प्लैंक की हाइपोथेसिस क्या थी कि लाइट किसकी बनी हुई है, बच्चे बताओ शाबाश। लाइट की आपके पास बनी हुई है फोटोन की। ये फोटोन पिक्चर काफी हद तक बोल रहा हूं किससे मैच कर गया बच्चे, न्यूटन की कॉर्पस्कुलर थ्योरी से। लोकेश आप यही कहना चाह रहे थे। और प्लैंक्स ने यही बात बोली बच्चे कि हाँ, इसको उन्होंने फोटोन बोला कि फोटोन, बाद में यही फोटोन को किसने उठा लिया बच्चे बताओ शाबाश, आइंस्टीन साहब ने। और प्लैंक्स ने, अब मुझे केमिस्ट्री के क्वेश्चन का जवाब दीजिए, प्लैंक्स ने इस लाइट के फोटोन मेथड, और लाइट भी नहीं, रेडिएशन के फोटोन मेथड से बच्चे कौन सी प्रॉब्लम सॉल्व की थी पता है आपको बच्चे, मैं बताऊं कौन सी प्रॉब्लम सॉल्व की थी, ब्लैक बॉडी रेडिएशन। उसने बोला कि लाइट जो है उसके पास वो एक एनर्जेटिक चीज है, लाइट बहुत एनर्जेटिक है, और लाइट हमारे पास कंपोज्ड ऑफ फोटोन, और ये फोटोन जो होते हैं ये इससे लाइट एनर्जी दे भी सकती है, ले भी सकती है, दे भी सकती है, ले भी सकती है। ये हमारे पास एक एक रुपए के सिक्के जैसे है कि किसी के पास 1 रुपए के 100 सिक्के हैं तो 100 रुपए है, अगर 1000 सिक्के हैं तो 1000 रुपए। और हर लाइट के फोटोन के पास कितनी एनर्जी होती है, एक सिंगल फोटोन के पास कितनी एनर्जी होती है, E=hv। ये उन्होंने समझाया, और यहां से काफी हद तक ये फोटोन, जो मेरा मानना है, और आपको भी शायद ये इस बात पे अब यकीन हो रहा होगा कि फोटोन का मॉडल कहीं ना कहीं न्यूटन के ग्रेट माइंड से निकला हुआ था। बात तो बच्चे वही है ना, नेचर भी बच्चे कभी ना कभी आपको भी ऐसा लगता होगा, नेचर जो है ना कई लोगों पे बहुत मेहरबान होती है, हम जैसे लोगों पे नहीं होती। बल्कि कहां पर कॉर्पस्कुलर थ्योरी 1600 कुछ के अंदर आई थी, 1600 मतलब कि 75 के आसपास ये आपके पास थ्योरी आई थी, और कहां पर प्लैंक्स ने जाकर इसको 1800 कुछ के अंदर देखा, अच्छा ये चीज भी हो सकती है। दोनों लोग अलग अलग टाइम पे जन्म हुए, लेकिन दोनों ने एक ही बात करने की कोशिश की कि लाइट के पास फोटोन मॉडल है। लेकिन ये ज्यादा पॉपुलर नहीं हुआ, पॉपुलर हुआ बच्चा हमारे पास आइंस्टाइन ने। और आइंस्टाइन ने एक प्रॉब्लम सॉल्व की फोटोन मॉडल को लेके, पार्टिकल मॉडल को लेके। यानी कि प्लैंक्स ने बोला लाइट क्या है, उसने बोला लाइट जो है वो उसके पास कौन सी नेचर है बच्चे, आपके पास पार्टिकल नेचर, फोटोन वाली। और आइंस्टाइन ने इस पार्टिकल नेचर से बताओ कौन सा इफेक्ट बच्चा आपके पास एक्सप्लेन किया, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। और उसके बाद एक बात पॉपुलर हो गई कि लाइट के पास पार्टिकल नेचर भी है। लेकिन बच्चा बोलता है सर जी हाथ जोड़े एक बात बता दो ये है क्या, तो मैं बोलूंगा बेटा देख, लास्ट वर्ड जो था वो डी बॉगली ने दिया था। लास्ट जो वर्ड था बच्चे वो डी बॉगली ने दिया था। उसने बोला था कि लाइट के पास 2 नेचर है, एक वेव नेचर और हमारे पास यहाँ पर एक पार्टिकल नेचर। और जो आप रे नेचर देखते हो
रे नेचर वेव नेचर का एक स्पेशल केस है। जो आप रे नेचर देखते हो वो लाइट का आपके पास एक स्पेशल केस है, एक बहुत स्पेशल केस है, जिसके अंदर ये लाइट जब एक बहुत छोटे छोटे डिस्टेंसेस पे चलती है तो ये रे नेचर को शो करती है। रे नेचर बड़े डिस्टेंसेस पे जाकर फेल हो जाता है। तो ये पूरी की पूरी कहानी थी। अब किसी बच्चे का कोई डाउट है, कोई डिस्कशन है, मोस्ट वेलकम। तो यहाँ पर अगर किसी बच्चे ने कोई क्वेश्चन पूछना है तो मुझसे पूछ सकते हैं। जी बोले, पूछना है किसी बच्चे ने क्वेश्चन? किसी बच्चे का कोई क्वेश्चन? लोकेश, कुलताज, आयुष, चिराग, कोई क्वेश्चन? क्वेश्चन पूछोगे? हाँ, सर। देखो दो बच्चों ने हिम्मत की है क्वेश्चन पूछने की, और मैं बहुत इस फेवर में रहता हूं कि बच्चा क्वेश्चन पूछे। उससे बच्चे आपका भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है और बाकी बच्चों का भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है कि हम क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो इसमें हम अपने आप को फोकस किसके ऊपर करेंगे? हम फोकस करेंगे हाइगन्स की थ्योरी पे। हम अपने आप को हाइगन्स की थ्योरी पे फोकस करेंगे। और मैंने बिल्कुल निष्पक्ष होके बिल्कुल किसी का पक्ष नहीं लिया, जिसकी जो गलतियां वो बता के कि भाई हाइगन्स ने ये बातें तो बता दी, मैक्सिमम चीजें एक्सप्लेन कर गया, लेकिन वो खुद एक चीज एक्सप्लेन नहीं कर पाया। और खुद वो क्या चीज नहीं एक्सप्लेन कर पाया बच्चे? कि हमारे पास ये जो लाइट है, लॉन्गिट्यूड वेव तूने क्यों बोली, मैकेनिकल वेव तूने क्यों बोली, और ल्यूमिनस फेरस एथर तूने क्यों बोला? ये चीज हमें आज तक समझ में नहीं है। हर टाइम के अंदर कोई ना कोई हमारे पास लोग आते हैं जो थ्योरीज दे के हमें चले जाते हैं। अब चलते हम आगे की तरफ, और अब हमारे पास नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है वेव फ्रंट। ये वेव फ्रंट का टॉपिक, अब हम हाइगन्स थ्योरी के ऊपर ही अपने आप को फोकस करते हैं। तो हाइगन्स ने सबसे पहले कॉन्सेप्ट दिया वेव फ्रंट का। वेव फ्रंट क्या चीज है, तो इसको समझने की हम कोशिश करते हैं। वेव फ्रंट, व्हेन, जब बच्चा हमारे पास अ वेव ट्रेवल्स इन द वेव ट्रेवल्स, जब हमारे पास एक वेव ट्रेवल करती है बच्चे इन दी स्पेस, जब वेव स्पेस के अंदर ट्रेवल करती है बच्चे, इट स्प्रेड्स इन ऑल डायरेक्शन। ये बच्चा हमारे पास स्प्रेड कर जाती है इन ऑल डायरेक्शन। ये हमारे पास ऑल डायरेक्शन के अंदर स्प्रेड हो जाती है, हाँ या ना बच्चे? इन फॉर्म ऑफ क्रस्ट एंड trough, in the form of the crust and the trough, in the form of the crust and the trough। इस बात को आप जानते हो कि क्रस्ट और ट्रफ क्या चीज होती है बच्चे आपके पास? जब हमारे पास वेव स्पेस के अंदर चलती है तो वो क्रस्ट और ट्रफ के फॉर्म के अंदर आगे की तरफ को चलती है। कोई बच्चा बता सकता है कि यहाँ पर क्रस्ट क्या चीज है, चिराग? और आपके पास यहाँ पे ट्रफ क्या चीज है? कोई बच्चा बताए, कोई भी बच्चा यहाँ पर बताए कि क्रस्ट यहाँ पर क्या है और ट्रफ क्या है? यहाँ पर हमारे पास ये वाली जो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड इन अपवर्ड डायरेक्शन क्रस्ट हो जाती है। तो क्रस्ट हमारे पास क्या आ जाती है? दिस इज द मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट इन द अपवर्ड डायरेक्शन। आप में से कई बच्चे जिम भी जाते हैं, जिम जाते हो बच्चे? तो जिम के अंदर एक रस्सी वाली एक्सरसाइज होती है, उस रस्सी में आप वेव क्रिएट करते हो। तो वो वेव आपके पास जब क्रिएट हो जाती है तो वो जो रस्सी टॉप मोस्ट पॉइंट के ऊपर जाकर वापस नीचे आती है, वो क्रस्ट हो जाती है। द मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट इन द अपवर्ड डायरेक्शन। और हमारे पास यहाँ पर ट्रफ आपके पास क्या आ जाता है? ट्रफ हमारे पास क्या आ जाता है? दिस इज द मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, लेकिन कौन सी डायरेक्शन के अंदर? बताओ, शाबाश। दिस इज द मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन। आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि यहाँ पर क्रस्ट क्या है और ट्रफ क्या है? आइडेंटिफाई कर सकते हो क्या आपके पास इसमें से क्रस्ट क्या है, ट्रफ क्या है? तो ऊपर वाला ये पोर्शन, ये हमारे पास क्रस्ट है, और ये हमारे पास यहाँ पर आपके पास ट्रफ है। ये क्रस्ट है, ये ट्रफ है बच्चे हमारे पास। और ये हमारे पास फिर से क्रस्ट आ गया, ये ट्रफ आ गया, ये हमारे पास क्रस्ट आ गया, ये ट्रफ आ गया, और वेव ऐसे चलती। यहां पर मीडियम के पार्टिकल्स कहां पर मूव कर रहे हैं बच्चे? वाई डायरेक्शन के अंदर। और जो आपकी वेव है वो कौन सी डायरेक्शन में चल रही है? शाबाश बताओ। वो मेरे पास एक्स डायरेक्शन के अंदर चल रही है, हाँ या ना? यानी कि मीडियम के पार्टिकल्स हमारे पास कुछ ऐसे चल रहे हैं। y इज इक्वल टू साइन ऑफ, ये मेरे पास क्या आ जाता है? ओमेगा टी, और आपके पास प्लस माइनस ऑफ मेरे पास क्या आ जाता है? k इंटू एक्स। ये हमारे पास वेव की इक्वेशन है जो हमने +1 के अंदर की होती है। ये बड़ी सिंपल सी बात है, हम सब बच्चे इसको देख चुके होते हैं।
अब इसको देखा कैसे जाए? अब कोई बच्चा बोलता है सर मुझे प्रैक्टिकली देखना है, कोई बच्चा आपके पास आता है कि प्रैक्टिकली मुझे देखना है कि वेव बनती कैसे है। तो आप ऐसा करो बच्चे कि एक स्टोन को आप उठाओ एंड ड्रॉप कर दो बच्चे ऑन अ वाटर बॉडी, ऑन दी वाटर बॉडी। एक स्टोन को उठा के इसको ड्रॉप कर दो किसी वाटर की बॉडी के ऊपर, इसको वाटर बॉडी पे गिरा दो। बताओ व्हाट विल हैपन? जैसे ही आपके पास इंपैक्ट होगा, एट द पॉइंट ऑफ इंपैक्ट, एट द पॉइंट ऑफ इंपैक्ट, बताओ क्या चीज आ जाएगी? एट द पॉइंट ऑफ इंपैक्ट हमारे पास, पॉइंट ऑफ इंपैक्ट से बच्चे हमारे पास हो जाएगी देयर विल बी जनरेशन ऑफ द वेव, देयर विल बी जनरेशन ऑफ द वेव। ये बच्चे आपने कभी देखा है? अगर आप कभी पानी के किसी वाटर बॉडी के पास चले जाएं, स्विमिंग पूल या कहीं पर भी आप चले जाएं, और आप इमेजिन करें कि आप बिल्कुल सेंट्रल पॉइंट पर एक पत्थर को फेंक देते हो, तो इसके पत्थर के अंदर जाने से इसके आसपास क्या क्रिएट हो जाती है? कुछ डिस्टरबेंस क्रिएट हो जाती है, हाँ या ना? कुछ डिस्टरबेंस क्रिएट होती है कि नहीं होती है आपके पास? कभी देखा बच्चा आपने डिस्टरबेंस क्रिएट होते हुए इसके आसपास? देखा है कि नहीं देखा आपने? देखा है? देयर इज Yes, अ sir. जनरेशन ऑफ द वेव ड्यू टू डिस्टरबेंस, ड्यू टू द डिस्टरबेंस। और इस वेव से बच्चा हमारे पास क्या बन जाते? क्रस्ट और ट्रफ बन जाते। जैसे ये डॉटेड लाइन मैंने बोल दिया कि क्रस्ट है, यहां पर जितना पानी का बच्चे आपके पास मॉलिक्यूल होगा वो ऊपर की तरफ को रेज्ड होगा, और ये भी मेरे पास एक क्रस्ट है, ये डॉटेड लाइन वाले सारे क्रस्ट है, और इन दो क्रस्ट के बीच में हमारे पास क्या आ जाता है? आपके पास क्या आ जाता है? एक मेरे पास ट्रफ आ जाता है। मेरी बात को आप समझ पा रहे? यानी कि जो आपके पास पानी का, हमारे पास यहाँ पर पानी का जो हमारे पास यहाँ पर बॉडी है, पानी की जो टैंक है, स्विमिंग पूल है, उसके अंदर जैसे आप पत्थर डालते हो व्हाट विल हैपन? पानी बच्चा हमारे पास ऊपर नीचे मूव करता है, और जो पानी का कुछ ऐसा हिस्सा होता है जो ऊपर होता है क्रस्ट, और कुछ हिस्सा होता है जो बिल्कुल होता है नीचे। क्रस्ट और ट्रफ आपके पास फॉर्म होते हैं, और आपके पास वेव ऐसे चलते हैं। अच्छा, ये भी नहीं पता आपको? तो आपके घर में चादर होगी, जब आप चादर को झाड़ते हो तो आप उसमें वेव को क्रिएट करते हो, तो आपकी वेव जो क्रिएट हो जाती है, तो उस चादर के ऊपर एक ऐसी जगह आती है जहां पर सारी की सारी चादर का जो पार्टिकल है, सारे चादर का जो मास है वो रेज्ड होता है, उसका अगले वाला आपके पास क्या होता है? नीचे आपके पास हो जाता है। मेरी बात को आप समझ पा रहे हो? मैं आपको क्या पिक्चर बताना चाह रहा हूं, मैं आपको क्या पिक्चर बताना चाह रहा हूं, वो समझ में आ रहा है बच्चे आपको? जैसे आप कभी स्कूल लेवल के किसी फंक्शन में जाए, तो वहां पर भी बच्चा हमारे पास चादर वगैरह लगाकर पानी का एक बच्चे इफेक्ट क्रिएट किया जाता है ना, वो बच्चे चादर को हिलाकर, तो आपको समझ में आता है हाँ ये पानी है, हिलता हुआ पानी है, क्योंकि चादर कहीं से ऊपर जा रही है और कहीं से नीचे है। जहां पर चादर ऊपर जा रही है वो बच्चे क्रस्ट है, जहां नीचे आ रही है वो ट्रफ है। तो हमारे पास अब मुझे यहाँ पर वेव फ्रंट समझ में आता है। यहाँ पर जितने पार्टिकल्स हैं वो इस वक्त मीन पोजीशन से ऊपर है, और ट्रफ वाले सारे पार्टिकल्स क्या है? मीन पोजीशन से नीचे की तरफ है। ये वेव बच्चा हमारे पास यहां से आगे की तरफ को जा रही है, यहां से आगे की तरफ को जा रही है, ये वेव आगे की तरफ को स्प्रेड हो रही है हमारे पास। अब हम यहां पर लिखते हैं बच्चे दे पैटर्न यू सी, दे पैटर्न यू सी। जो आप पैटर्न इसके अंदर देखते हो, द पैटर्न यू सी on the water surface, the pattern you see on the water surface, जो पैटर्न आप वाटर सरफेस पे देखते हो is the different wave fronts at different, the different wave fronts is the different wave fronts formed at different times, formed at different times, formed at different times, formed at different times। लेकिन बच्चा बोलता है कि सर वेव फ्रंट है क्या? वेव फ्रंट बच्चे हमारे पास एक डिस्टरबेंस की तरह, वेव फ्रंट एक डिस्टरबेंस की तरह, ये डिस्टरबेंस जब उस मीडियम के पास पहुंचती है तो मीडियम के पार्टिकल्स उस डिस्टरबेंस को लेके इकट्ठे एक जैसे मोशन करते हैं। कभी आपने क्रिकेट के मैच के अंदर, स्टेडियम के अंदर क्या बोलते हैं बच्चे हम? ऑडियंस सारी की सारी इकट्ठी हो जाती है और सारी की सारी बैठ जाती है। कभी देखा आपने? कभी देखा?
कोई बच्चा यहाँ पर बोल के राजी नहीं है, क्योंकि इन बच्चों ने टीवी देखा नहीं। कभी देखा बच्चे आपने फुटबॉल का मैच होता है हमारे पास, कभी बच्चा अगर आप देखें क्रिकेट का मैच होता है, वो एक वेव बनाते हैं सारे के सारी ऑडियंस, देखिए कभी वो पूरी स्टेडियम Yes, के sir. अंदर जाती है, देखिए कभी देखी है, हाँ या ना? यस सर। मुझे लगता है कि 2 ही बच्चों ने देखी है, बाकी किसी बच्चे ने देखे नहीं। शिवम देखी है तूने कभी बच्चे ऐसी वेव? शिवम ने भी नहीं देखी। चलो बेटा, आप क्या कर सकते हैं बेटा, आप टीवी वगैरह देखा करो, क्रिकेट के मैच देखा करो, वो सारे के सारे जो हमारे पास ऑडियंस है वो इकट्ठे खड़ी होती है, इकट्ठे बैठ जाती है, फिर आगे वाले लोग इकट्ठे खड़े और इकट्ठे बैठ जाते हैं, यानी कि वो सारे के सारे इकट्ठे ऊपर और इकट्ठे नीचे आते हैं। वो वेव फ्रंट है बच्चे, वो वेव फ्रंट है हमारे पास। वेव फ्रंट क्या है बच्चा हमारे पास, ध्यान से समझना। द कॉन्टिन्यूअस आपके पास लोकस ऑफ द पार्टिकल, द कॉन्टिन्यूअस लोकस ऑफ all the particles in the medium, तभी उसको एथर की जरूरत पड़ी। of all the particles in the medium having same phase, having the same phase, यानी कि इनके पास सेम फेज के अंदर है, having the same phase, यानी कि continuous locus of all the आपके पास vibrating particles, of all the vibrating particles in a medium having the same phase। अब बच्चा बोलता है सर ये फेज क्या चीज है? अब फेज क्या चीज है? आपने सिंपल हार्मोनिक मोशन की इक्वेशन पढ़ी है, y is equal to a sin of omega t, ये फेज होता है। ये बच्चा हमारे पास फेज, यानी कि आपके पास उन पार्टिकल्स के ऊपर अगर आप ध्यान दें तो सेम टाइम के अंदर एक जैसी डिस्टरबेंस पहुंचती है और वो एक जैसा बिहेव करते हैं, इकट्ठा ऊपर जाकर इकट्ठा नीचे आते हैं, तो हम बोलते हैं इनका फेज सेम है, ये एक जैसी मोशन कर रहे हैं, तो हम बोलते हैं ये आपके पास क्या बन गया, वेव फ्रंट बन गया। ये हमारे पास क्या बन गया, एक वेव फ्रंट बन गया। मैं आपको समझाता हूँ वेव फ्रंट देखिए कैसे बनता है। सपोज कि ये चादर है बच्चा हमारे पास, ये देखिए आपके पास ये वेव फ्रंट कुछ इस तरीके से आपके पास बनता है। ये वेव फ्रंट बच्चा हमारे पास कुछ इस तरीके से बनता है। यहाँ पर जितने भी इसके पीछे जितने भी पार्टिकल्स हैं वो इस वक्त किसके ऊपर है बच्चे, आपके पास क्रस्ट के ऊपर है, तो ये एक वेव फ्रंट बन गया। इसके पीछे जितने भी पार्टिकल्स हैं वो इस वक्त हमारे पास किसके अंदर है बच्चे, आपके पास यहाँ पर किसके अंदर है, आपके पास ट्रफ के अंदर है, तो ये मेरे पास एक वेव फ्रंट है। दूसरा भी मेरे पास वेव फ्रंट है लेकिन वो पहले वाले से अलग है, सो ये मेरे पास आपके लिए एक नेक्स्ट वेव फ्रंट बन गया। तो वेव फ्रंट बनते रहते हैं, वेव फ्रंट बिगड़ते रहते हैं, याद रखना, वेव फ्रंट दे फॉर्म एंड वेव फ्रंट गेट डिस्ट्रॉयड, ये बनते रहते हैं बिगड़ते रहते हैं। अब अगर किसी बच्चे का कोई क्वेश्चन है तो वो क्वेश्चन मुझसे पूछ सकता है। तो ये वेव फ्रंट की डेफिनेशन है, ये आपको 1 मार्क्स की आएगी कि आप व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय वेव फ्रंट, तो आप बोलोगे दिस इज द कॉन्टिन्यूअस लोकस ऑफ ऑल द वाइब्रेटिंग पार्टिकल जो मेन पोजीशन पे वाइब्रेट कर रही है इन अ मीडियम हैविंग द सेम फेज। हैविंग द सेम फेज का मतलब ये सारे पार्टिकल्स इकट्ठे या तो क्रस्ट का पार्ट बन चुके हैं या इकट्ठे बच्चे ट्रफ का पार्ट बन चुके हैं, तो हम बोलते हैं इन्होंने एक वेव फ्रंट बना दिया। ये वेव फ्रंट बच्चा हमारे पास किसके अंदर बनता है, आपके पास मीडियम के अंदर बनता है। क्लियर है? कोई डाउट किसी किस्म का? बोलो शाबाश। रोनित बच्चे बोल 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 रोनित करना, स्क्रीनशॉट लेना। एक नहीं, मैं इसको छोटा कर देता हूँ बच्चे, ये ले, ठीक है, इतने से दिख जाएगा? नहीं फिर इससे ऊपर का, इससे भी छोटा करूँ कि बड़ा करूँ? जहाँ पे रेड मार्कर से आपने लिखना शुरू किया ना वहाँ पे। एक मिनट लड़के, पर बहुत ही छोटा ना हो जाए लड़के, मेरे को बस इस बात का है। ठीक है, आ जाएगा स्क्रीनशॉट, दिख जाएगा सर, ले लिया स्क्रीनशॉट। तो हमारे पास इसको हम क्या बोल देते हैं, वेव फ्रंट। आम बोलचाल की भाषा में अब बताओ कि वेव फ्रंट क्या होता है। अगर आप किसी को बोलोगे, आप बोलोगे कि वेव फ्रंट एक ऐसी चीज है जिसमें मीडियम के पार्टिकल्स एक जैसी मोशन शो करते हैं। वो बंदा बोलता है सर समझ में नहीं आया, तो आप बोलते हो कि इकट्ठे वो एक ही क्रस्ट का पार्ट है, एक ही क्रस्ट का, ये नहीं कि किसी दूसरे क्रस्ट को आप बोलोगे ये भी एक वेव फ्रंट, ये भी, ये दोनों अलग अलग वेव फ्रंट है, लेकिन एक वेव फ्रंट के अंदर सारे पार्टिकल एक ही आपके पास तरह का मोशन करते हैं। तो हमारे पास यहां पर नेक्स्ट पॉइंट क्या आ जाता है, द वेव फ्रंट जो आपके पास क्या आ जाती है, द वेव फ्रंट आर कॉन्टिन्यूअसली फॉर्म्ड एंड गेट डिस्ट्रॉयड। द वेव फ्रंट आर फॉर्म्ड
ये बच्चे आपके पास फॉर्म होते रहते हैं एट रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम। ये रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम के अंदर बनते रहते हैं, रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम के ऊपर ये बनते रहते हैं। और अगर आप डिस्टरबेंस को खत्म कर दो, मतलब वो जो आपके पास यहाँ पर डिस्टरबेंस का सोर्स है, जो सोर्स ऑफ वेव है, उसको बच्चे आप खत्म कर दो, तो ये वेव फ्रंट बनने भी क्या हो जाएंगे, खत्म होते जाएंगे। मुझे एक बात बताओ, आप जिम में गए, अब जिम के अंदर आपको बच्चे दो रस्सियां दी गई, दो रस्सियां दी गई बच्चे इस तरीके से ऐसे, और आपने इकट्ठे ऐसे करके बच्चे आपने इसको क्या किया बच्चे, आपने उसको वाइब्रेट करना स्टार्ट कर दिया, तो ट्रांसवर्स वेव बनती है। तो आप देखते हैं रस्सी ऊपर जाती है, नीचे आती है। तो ये मैं दो रस्सियों का केस ले रहा हूं, तो मैं बोलूंगा ये वेव फ्रंट है, ये दूसरा वेव फ्रंट है, फिर तीसरा वेव फ्रंट बना, फिर चौथा, फिर पांचवा, फिर छठा। तो ये वेव फ्रंट एक जगह से दूसरी जगह पे किसको कैरी कर रहा है, उस रस्सी की वेव को कैरी कर रहा है, उस रस्सी की वेव को कैरी कर रहा है। और जब आप थक जाते हो और उस रस्सी को छोड़ देते हो, तो उस रस्सी पे बने हुए वेव फ्रंट क्या होते हैं, वो रह जाते हैं कि वो गायब हो जाते हैं, तो वो गायब हो जाते हैं। तो ये तब तक है जब तक पीछे सोर्स ऑफ वेव काम कर रहा है। तो ये रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम पे बनते रहते हैं, लेकिन ये कब तक बनते रहते हैं बच्चे, टिल दिस सोर्स इज एक्टिव। जब तक कि बच्चा हमारे पास सोर्स क्या है, वो हमारे पास एक्टिव है। अगर सोर्स मेरे पास पैसिव हो जाएगा, इनएक्टिव हो जाएगा, तो वेव फ्रंट बनने भी हमारे पास बंद हो जाएंगे। नेक्स्ट वन बच्चा हमारे पास यहां पर अब क्या आ जाती है, वी हैव द टाइप्स ऑफ द वेव फ्रंट एंड देयर कंस्ट्रक्शन। द टाइप ऑफ द वेव फ्रंट एंड देयर कंस्ट्रक्शन, टाइप ऑफ द वेव फ्रंट एंड देयर कंस्ट्रक्शन। तो पहली बात तो ये समझो कि ये वेव फ्रंट 3D के अंदर बनते हैं। एक बात बच्चे ध्यान में रखना, ये 3D के अंदर बनते हैं, ये 2D के अंदर नहीं बनते। तो टाइप ऑफ वेव फ्रंट, टाइप ऑफ वेव फ्रंट सिर्फ एक बात पे डिपेंड करेगी, और वो बच्चा हमारे पास क्या है, नेचर ऑफ दिस सोर्स, नेचर ऑफ दिस सोर्स, नेचर ऑफ दिस सोर्स के ऊपर डिपेंड करेंगे। और यहां पर दूसरी चीज मैं आपको एक ट्रिक समझाता हूं। एक ट्रिक है बच्चे वेव फ्रंट को ड्रॉ करने की, ट्रिक टू ड्रॉ दी वेव फ्रंट, ट्रिक टू ड्रॉ दी वेव फ्रंट। और ये आपके पास क्या बच्चे याद रखना हमेशा, द वेव फ्रंट, जो हमारे पास वेव फ्रंट होती है, द वेव फ्रंट आर परपेंडिकुलर टू the ray of light, to the ray of light, these are perpendicular to the ray of light। तो यहां पर ये ट्रिक है जो मैं भी यूज करता हूं, जो कई लोग यूज करते हैं, कि अगर कोई टीचर आपको वेव फ्रंट बनाने को बोलता है, तो आप उस सोर्स में से रे ऑफ लाइट को बना दीजिए, पहले रे को बना दीजिए पेंसिल से, और बाद में बच्चे आप उस रे के परपेंडिकुलर लाइन बना लीजिए, कॉन्टिन्यूस, रुकी हुई नहीं, डिस्क्रीट नहीं, कॉन्टिन्यूस जो लाइन आप बनाओगे वो वेव फ्रंट बन जाएगा। कैसे, मैं आपको समझाता हूं। देखिए, मान लिया जाए मेरे पास यहां पर सोर्स ऑफ लाइट है, ये देखिए एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं। ये मेरे पास एक सोर्स ऑफ लाइट है, इसे रे ऑफ लाइट कैसे जाएगी आपके पास, ऐसे। ये रे ऑफ लाइट आपके पास कैसे जाएगी, ऐसे। ये रे ऑफ लाइट आपके पास कैसे जाएगी, इस तरीके से ये रे ऑफ लाइट जाएगी। ये रे ऑफ लाइट अगर ऐसे जाएगी, और कोई टीचर बोलता है इसका वेव फ्रंट ड्रॉ करो, बहुत आसान है। ये बच्चा हमारे पास पहला वेव फ्रंट बन गया, यह हमारे पास दूसरा वेव फ्रंट बन गया, यह हमारे पास तीसरा वेव फ्रंट बन गया। ये रे ऑफ लाइट के हमेशा क्या होते हैं, परपेंडिकुलर। और सर अगर ये लाइट हमारे पास कन्वर्ज हो रही हो, ये तो डाइवर्ज हो रही है। अगर रे, ये वेव फ्रंट है, ये आपके पास पहला वेव फ्रंट आ गया, ये आपके पास दूसरा वेव फ्रंट आ गया, और ये मेरे पास यहाँ पर तीसरा वेव फ्रंट आ गया। तीनों अलग अलग वेव फ्रंट है। अब हमारे पास अगर कोई टीचर आपको बोलता है कि अगर ये रे ऑफ लाइट यहां पर कन्वर्ज हो रही हो, ऐसे कन्वर्ज हो रही हो, तो वेव फ्रंट बनाना। तो अब आपको क्लियर हो जाएगा कि वेव फ्रंट बनता कैसे। पहली चीज बच्चे, ये सेंटर किसको मानता है, जहां से आपके पास लाइट रे या तो बच्चे एमिट हो रही हो या कन्वर्ज हो रही हो। ये पॉइंट अब आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहां पर या तो रे ऑफ लाइट मीट कर रही हो, उस तरफ को बच्चे ये मुड़ी हुई होती है, यहां से रे ऑफ लाइट इमर्ज हो रही है, तो यहां पर वेव फ्रंट कुछ ऐसे मानेगा। या तो ये कन्वर्जिंग पॉइंट को सेंटर मानता है, या फिर बच्चे ये डाइवर्जिंग सोर्स को ये क्या मानता है बच्चे, हमारे पास सेंटर मानता है। और साथ ही साथ ये मेरे पास कौन सा वेव फ्रंट हो गया, अगर हम देखें तो ये मेरे पास कौन सा वेव फ्रंट आ गया, शाबाश बता दो,
लाइट का डाइवर्जिंग, और यहाँ पे लाइट कन्वर्ज हो रही है, तो ये मेरे पास कन्वर्जिंग वेव फ्रंट आपके पास तैयार हो। तो आज के लिए हम इतना ही करते हैं, आप इसको पढ़िएगा और क्वेश्चंस जरूर लेके आइएगा। अगर आपको कोई क्वेश्चन ज्यादा परेशान करे तो वो आप मुझसे जरूर पूछिएगा। बोलो सर वेव फ्रंट की सेकंड टाइप कौन सी है? सेकंड बच्चे, बोलो बच्चे। वेव फ्रंट की सेकंड टाइप कौन सी है? वेव फ्रंट की सारी टाइप्स में आपको करवा दूंगा, ये सिर्फ एक इंट्रोडक्शन थी, सारी टाइप हो जाएगी और आपको एक एक चीज बताऊंगा बच्चे में, एक एक चीज, कोई नहीं रहेगी, ठीक है। बस आपने इसको ध्यान से करते रहना, सारी चीजें हो जाएंगी। चलिए ओके, बाय बाय, टेक केयर बच्चे, बाय, टेक केयर।